हेलो फ्रेंड, मैं गणेश और आप देख रहे हो जी टेक्निकल में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज की वीडियो में हम डायग्राम द्वारा समझने की कोशिश करेंगे कि हम जो हमारे घर में रूम हीटर होता है उसके अंदर हम वायरिंग कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो फ्रेंड, उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा कि रूम हीटर के हम डायग्राम द्वारा कैसे वायरिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।